नाव खेलने आता है कि कोई खेल लेता है? अभी अभी आप लोग देख रहे हैं हम लोग नाव के द्वारा मेडिकल कैंप के लिए प्रस्थान कर रहे हैं। हम लोग पाली गांव अभी चल रहे हैं। पाली गांव की स्थिति जैसा कि सुनने में आया है बहुत ही भयावह है। अभी तक वहां पर कोई सरकारी चिकित्सा कैंप नहीं पहुंचा है, जैसा कि हम लोगों को मिथिला स्टूडेंट यूनियन के द्वारा पता चला है। और अभी हम लोग पाली गाँव की तरफ जा रहे हैं। वहाँ पर एक मेडिकल कैंप का संयोजन किया जाना है। इसमें हमारे डॉक्टर साहब हैं, मैडम हैं और बहुत सारी आवश्यक सामग्रियाँ हैं, जिसे हम लोग वहाँ पर वितरित करेंगे। अभी जो मंजर हम लोग देख रहे हैं, इससे भयावह मंजर क्या होगा जबकि आज 5-6 दिन से पानी नहीं पड़ रही है, उसके बाद का यह नज़ारा है। बहुत ही अद्भुत दृश्य, जो कल्पना से परे यहाँ के लोग कितना परेशानी में हैं, कल्पना नहीं किया जा सकता है। बहुत ही प्रकृति जब विपरीत होती है तो कैसा कैसा समय देखने को मिलता है, ये आज हम लोग महसूस कर रहे हैं। ठीक है सर, हमारे सर हैं